आज हम सीखेंगे कि आप धनिया पत्ता को कैसे स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है और ये मैं बहुत टाइम से फॉलो कर रही हूँ। सबसे पहले आप मार्केट से धनिया पत्ता लेके आए, उसके रूट्स को कट कर ले और उसे अच्छे से धो ले। धोने के बाद उसे जालीदार बर्तन में कुछ इस तरीके से रख दे करीबन 1-2 घंटे के लिए, या जब तक ये ड्राई ना हो जाए। जैसे ही आपको लगे धनिया पत्ता ड्राई हो गए हैं, इसका सारा मॉइस्चर निकल गया है, तब आप इसे बारीक चॉप कर ले और किसी भी एयर टाइट डब्बे में आप इसे डाल ले। मेरे पास आइसक्रीम का डब्बा पड़ा हुआ था, मैंने उसी में स्टोर कर लिया कट करके। अब जब भी मैं सब्जी बनाऊंगी, कटी हुई धनिया पत्ता इसमें से यूज़ कर लूँगी।